अरे यार, जो कर रहे हो उसे छोड़ो और सुनो एक ऐसे जानवर के बारे में जो तुम्हें चौंका देगा। मिलिए ओकापी से। ओकापी तो जिराफ फैमिली से है, लेकिन इसके पैर देखो, जेब्रा जैसे काले सफेद स्ट्राइप्स वाले। इसकी लंबी गर्दन और बड़े बड़े कान इसे सब जानवरों से अलग करते हैं। ये तो सिर्फ कांगो के घने जंगलों में मिलता है और बहुत ही शर्मीला और अकेला रहना पसंद करता है। ओकापी को बचाना बहुत जरूरी है क्योंकि ये जानवर खत्म होने की तरफ बढ़ रहा है। इसकी अजीब सी खूबसूरती और अलग अलग फीचर्स इसे बहुत खास बनाते हैं। तो अगली बार जब चिड़ियाघर जाओ या कोई वाइल्ड लाइफ डॉक्यूमेंट्री देखो तो ओकापी को जरूर याद रखना। ये जानवर हमारी दुनिया का एक बहुत ही कीमती हिस्सा है। तो देखने के लिए शुक्रिया। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।